हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है त्रिपाण स्टडी सेंटर में। आज जो हम करने जा रहे हैं क्लास 9th का यानी 9वीं कक्षा के लिए जो है सामाजिक विज्ञान, ये टॉपिक कई मान्य में एग्जाम के व्यू से बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि इसमें जो है हम कुछ ही क्वेश्चन का डिस्कस करेंगे जो कि हमारे चैप्टर के अंतर्गत होगा, ठीक है। और ये आपके लिए इम्पोर्टेंट इसलिए भी रहेगा क्योंकि ये हिंदी इंग्लिश दोनों माध्यम में समझाया जाएगा, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको हर वीडियो में बोला है कि एग्ज़ाम के समय मैं आपके लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन डालूंगा, तो वो जो है वादा पूरा करने का समय है। तो चलिए देखते हैं हमारा आज पहला क्वेश्चन क्या है। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट हेयर। व्हाट वेयर द केसेस फॉर द एम्प्टी ट्रेजर ऑफ द फ्रेंच अंडर द लुईस 16 असेस एनी 3 केसेस। देयर इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन फॉर द एग्जाम व्यू और लुईस 16। What were the causing for the empty treasure of the France under to the Louis XVI? Who is the Louis XVI? The Louis XVI is the most important question for here exam view. Who is the Louis XVI? The answer here in the 1774, Louis XVI of the Bourbon is of a wealthy family of kings ascended the throne of the France. He found an empty treasure. The cases for it was a first year, long year of the war had to the dent to the financial resource of France. The condition was a sad when to the under Louis XVI, France helped the 13 American colonies to the gain their independence from the Britain. There is a most important year, the long year of war had read the financial resource of France. Their condition was a serve went to the under Louis XVI, and France helped the 13 American colonies to the gain their independence from the Britain. And the next year, the second point, the king as a court at the immense is a place of the Versailles was the extravagant to the amount of money was required to its maintenance. There is a most important point here, the king as a court at the immense of the places of the Versailles was the extravagant and the large amount of the money required for its maintenance. And third point is the most important here, a taxpayer lived only on third state. There is the most important, taxes were levied only on third state and expected the first and second state which were rich. First and second state which are very rich. But taxes were levied only on third state. Therefore, is a Britain is added to more than billion lives to be developed that had to the already risen to the more than 2 billion lives. There is also important here. The bar with the Britain added to the more than a billion lives to be developed of that had to be already risen to the more than 2 billion lives. And the last point here is a fifth. The lender who had given to the state credit now began to a change of 10% interest on the existing loan. So the French government had to be spent on increasing percentage of its budget on the interest payment. There is also important here that the French government had to be spent on increasing percentage of its budget or interest payment because lender who had to give in to the state credit now to begin to change the 10% interest on the sudden loan. There is a most important question here. यहाँ पर जो हमारे समक्ष क्वेश्चन आता है दसवां, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, लुईस 16 के अधीन फ्रांस का खजाना खाली होने के क्या कारण थे? कि 3 कारणों का आकलन करना है हमने यहाँ पर। लेकिन सबसे पहली बात तो ये आता है कि लुईस 16 था कौन, और लुईस 16 की अगर हम बात न करें तो इसका मतलब है कि हमारा जो फ्रेंच रेवोल्यूशन हम चैप्टर कर रहे हैं वो कहीं हद तक अधूरा रह जाएगा। इसलिए लुईस 16 जो है अत्यंत महत्वपूर्ण करैक्टर है फ्रेंच रेवोल्यूशन में। कहते हैं लुईस 16 के अधीन फ्रांस का जो खजाना था खाली हो गया था, इसका मतलब ये कोई राजा रहा होगा, यही जनरल सी बात आ रही है हमारे समक्ष। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखा जाए तो लुईस 16 कौन था, अगर ऐसा क्वेश्चन आया था तो आप साफ लिख सकते हो कि 1774 में राजाओं के बेरवान परिवार के जो है लुईस 16 ने फ्रांस के सिंहासन पर चढ़ाई की और उसे एक खाली खजाना मिला इसके कारण थे, यानी उसने चढ़ाई करके जो है अपना राज्य स्थापित किया, ठीक है। यानी लुईस 16 जो था 1774 में राजाओं के बेरवान परिवार से लुईस 16 ने फ्रांस पर चढ़ाई कर दी
और उसे एक खाली खजाना मिला। इसे कई कारण थे, ठीक है। जर्नली छोटी सी बात भी काफ़ी आंसर के लिए होता है इम्पोर्टेंट। तो यहाँ पर जो खजाना खाली हो जाने के कारण क्या था, कहते हैं कई वर्षों के युद्ध ने फ्रांस के वित्तीय संसाधन को खत्म कर दिया था, और यह शर्त तब पेश की गई थी जब लुई 16वें के तहत फ्रांस ने 13 अमरीकी उपनिवेश को ब्रिटेन से अपनी स्वतंत्रता हासिल करने में मदद की थी। यानी लुई 16वें वो था जिसने जिसने 13 अमरीकी उपनिवेश को ब्रिटेन से अपनी स्वतंत्रता हासिल कराने में मदद किया था, और वो कौन किया था, लुई 16वें ने। यानी कई वर्षों के युद्ध ने फ्रांस के वित्तीय संसाधन को ख़त्म कर दिया, क्योंकि बहुत फ्रांस ने कई सालों तक जो है युद्ध किया था, और जिसके कारण जो था इसके संसाधन ख़त्म से हो गए थे। और ये शर्त तब पेश की गई थी जब लुई 16वें के तहत फ्रांस ने जो है 13 अमरीकी उपनिवेश को ब्रिटिश से अपनी स्वतंत्रता हासिल करने में महत्वपूर्ण योगदान दिया था। उसके बाद देखते हैं अगर दूसरा पॉइंट यहाँ पर हमारे समक्ष आता है तो यही बात बताता है कि वर्सलाय के विशाल महल में राजा का दरबार असाधारण था, और इसके रखरखाव के लिए भारी मात्रा में धन की आवश्यकता होती थी। इसलिए जो है लुई 16वें को जो है खजाना खाली हो गया था, क्योंकि वर्सलाय के विशाल महल में, यानी जितना बड़ा महल है आपको पता है उतनी मेंटेनेंस की आवश्यकता होती है, और इसके लिए पैसे लगते हैं, ठीक है, उस समय जो था डॉलर लगते हैं, रकम लगते हैं, कुछ भी कह लो लगते तो है ना मेंटेनेंस के लिए। तो इसके कारण क्या हुआ कि सारे महल के जो है रख रखाव के कारण जो है बहुत मात्रा में जो है धन की जो है आवश्यकता पड़ती थी, जिसके वजह से क्या हुआ, खजाना फ्रांस की खाली हो गई। यहाँ पर तीसरा पॉइंट जो आया है, कहते हैं केवल कर केवल तीसरे स्टेट पर लगाया जाता था, और पहले और दूसरे स्टेट को छूट दी जाती थी जो कि अमीर थे। अब यहाँ पर बात आप समझ सकते थे कि यहाँ पर पहले और दूसरे स्टेट जो थी अमीर वर्गों की थी, लेकिन तीसरा स्टेट में किसान होते थे, गरीब लोग हुआ करते थे, उन पर टैक्स लगा दिया गया। तो आप समझ सकते हो कि ये कहाँ की बुद्धिमत्ता थी, जो अमीर लोग थे उन पर टैक्स से उनको छूट दे दी गई थी, और जो गरीब थे जिनके पास पैसे नहीं थे, जिनके पास धन दौलत नहीं था, उन पर जो है टैक्स लगा दिया गया था। क्योंकि बहुत एक विचित्र बात आती है, इसलिए कहा जा सकता है कि यहाँ पर जो था कर केवल तीसरे स्टेट पर लगाया गया था, यानी गरीब और किसानों पर लगाया गया था, लेकिन पहले और दूसरे स्टेट पर जो है बिल्कुल छूट दे दी गई थी, जो कि काफ़ी अमीर वर्गों का हुआ करता था। यदि बात यहाँ हम करें चौथी पॉइंट की, तो ये साफ करता है कि ब्रिटेन के साथ युद्ध ने 1 अरब से अधिक जीवन को जो है एक ऋण में जोड़ा। यानी देखा जाए ब्रिटेन के साथ जो युद्ध हुआ था उसमें सिर्फ कहते ब्रिटेन को ही ऋण नहीं चुकाना पड़ा, हर एक जीवन को चुकाना पड़ा, जो नागरिक वहाँ पर रहते थे उन सब पे जो है ऋण की जो है बोझ बन गई। कहते हैं 1 अरब से अधिक जीवन को ऋण में जोड़ा गया, लेकिन पहले से ही 2 अरब से अधिक जीवन जो थे इस पर जड़े हुए थे। कहते हैं अगर कोई देश अगर ऋण लेती है तो इसका मतलब है कि उस देश के हर एक नागरिक उस ऋण के जो है कर्जदार बन जाते हैं। अगर मान लीजिए भारत में भी कोई अगर सरकार ऋण लेती है तो प्रत्येक व्यक्ति जो होंगे ऋण जो है कर्जदार हो जाएंगे। ऐसा ही ब्रिटेन के साथ जो है युद्ध में जब 1 अरब से अधिक जीवन को ऋण में जोड़ दिया गया, और कहते हैं पहले से ही और ऋण में डूबे हुए थे, तब जाके फ्रांस की जो है बहुत बुरी दशा हो गई थी, क्योंकि ब्रिटेन के साथ युद्ध ने 1 अरब से अधिक जीवन को जो है तहस नहस कर दिया, जो कि पहले से ही कहते अधिक लोग जो थे अपने जीवन को तहस नहस कर चुके थे, जो कि बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। जिन साहूकारों ने राज्य को ऋण दिया था वे अब मौजूदा ऋणों पर 10% ब्याज बढ़ाने लग गए, इसलिए फ्रांस सरकार को अपने बजट का बढ़ता प्रतिशत ब्याज भुगतान खर्च करना पड़ा। तो आप समझ सकते हो कि बहुत इंपॉर्टेंट बात आती है कि जो साहूकारों ने ऋण दिया था अब उन्होंने क्या किया, 10% ब्याज जो है बढ़ा दिया। अब जो व्यक्ति भी होंगे, कोई व्यक्ति भी होगा, नागरिक भी होगा, अगर उसने ऋण लिया होगा तो जर्नल सी बात है वो जो है अपने बैंकों से या पैसे निकालेगा और ऋण को जो है चुकाएगा, और इसकी वजह से क्या होगा, खजाना खाली होगा, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात था कि जिन साहूकारों ने राज्य को ऋण दिया था, देखिए ये व्यक्तियों को ऋण नहीं दिए थे,
ये राज्य को ऋण दिया था, यानी एक स्टेट को ऋण दिया था, लेकिन जब वो 10% ब्याज बढ़ा दिया तो राज्य का जो है पूरे कर्ज जो है वह खजाना पर पड़ा, और खजाना से जो है साहूकारों को ऋण 10% एक्स्ट्रा चुकाना पड़ा, जिसके कारण जो था पूरी तरह से जो था खजाना खाली हो गया। इसलिए फ्रांस सरकार को अपने बजट का बढ़ता प्रतिशत जो था ब्याज भुगतान पर खर्च करना पड़ा। इसी के साथ हमारा ये जो है टॉपिक खत्म हो जाता है, जो कि बहुत काफी महत्वपूर्ण था। इसमें जो है हम 10 क्वेश्चनों को जो लिए हैं अत्यंत महत्वपूर्ण था, महत्वपूर्ण रहेगा हर एग्जाम व्यू से। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना मत भूलिएगा। दोस्तों लाइक करना इसलिए जरूरी होता है क्योंकि इसे बनाने वाले का जो है प्रोत्साहन बढ़ता है और शेयर करने का फायदा भी बहुत होती है। आप सोचते होगा कि दोस्तों शेयर करके क्या फायदा होगा, वो भी पास हो जाएंगे। दोस्तों अगर ये आप अगर ऐसे विचारधारा रखोगे तो शायद आप खुद ही मुसीबत में फंसोगे। मान लीजिए अगर आपने इस क्वेश्चन को याद किया अच्छे से लेकिन एग्जाम में आप भूल जाते हो, लेकिन अगर आपके आगे और पीछे वाले व्यक्ति ने अगर याद कर रखा होगा तो अगर आपको वो हिट भी देगा थोड़ा सा तो ऑटोमेटिक जो है आपको सारे क्वेश्चन रिमेंबर हो जाएगा। तो इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि जितना हो सके इस वीडियो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना है, और शेयर करने के लिए आपको ज़रूरत नहीं है कि आपको उसके बताना है, सिर्फ क्या करना है आपने यूट्यूब से जो है लिंक को कॉपी करना है और जो है आपको इसको जो है व्हाट्सएप स्टेटस पर लगा देना है। इससे क्या होगा, जो बच्चे आपके संपर्क में होंगे उनको जो है इस वीडियो के बारे में पता लगेगा, देखेंगे समझेंगे और एग्जाम में शायद आपके भी हेल्प हो जाएगा। तो ये बहुत ही समझ वाली बात है जो कि आपको समझना चाहिए, तभी कहते हैं जरूरी है। अगर पहली बार वीडियो देख रहे थे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना जरूरी है, क्योंकि तभी जो है आपको अगले वीडियो का नोटिफिकेशन भी मिलेगा, क्योंकि एग्जाम टाइम में जो है नोटिफिकेशन मिलना बहुत जरूरी होता है। न जाने कौन सा क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट रहेगा और एग्जाम में आ भी जाए, तो ये आपके लिए बहुत ही जरूरी है। तो सब्सक्राइब करना भूलना नहीं।